दोस्त, पढ़ना आसान मत समझना। पढ़ने के लिए आपके अंदर जुनून होना चाहिए। जिस लक्ष्य को आप सोचते हो उस लक्ष्य को पाने का जज्बा होना चाहिए। किसी स्टूडेंट ने बड़े कमाल की लाइन लिखी है कि राह संघर्ष की जो चलता है वही संसार को बदलता है। जिसने रातों से जंग जीती है वो एक दिन सूर्य बन के निकलता है। कि जितना कठिन संघर्ष होगा जीत उतनी ही शानदार होगी।